إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون حمدا ومصليا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ إِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى إِنِّي مُتَوَفِّيكَ وَرَافِعُكَ إِلَيَّ وَمُطَهِّرُكَ مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا محترم حضرات، حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی پر ہم لوگ کئی ہفتوں سے سن رہے ہیں اور غالباً آج یہ پانچویں قسط ہے عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی پر، پانچویں قسط۔ اس سے پہلے ہفتے میں میں نے اس بات کا تذکرہ کیا تھا کہ یہودی جو تھے عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے مشن کو لے کر کے خوش نہیں تھے، کیونکہ یہودی علماء نے، حالانکہ ان کے پاس تورات جیسی کتاب تھی، داؤد علیہ السلام کو جو کتاب ملی تھی زبور وہ کتاب تھی، لیکن ان لوگوں نے اپنے حساب سے اس کو بدل دیا تھا۔ جو چیزیں، بہت ساری چیزیں جو جائز تھی ان کو ناجائز، ناجائز کو جائز اپنے حساب سے کر دیا تھا ان کتابوں کے اندر۔ اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو جب بھیجا اور عیسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی انجیل، تو انجیل یہ بہترین یعنی اچھی کتاب تھی، اس میں کوئی رد و بدل نہیں تھا، اور عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اسی کو پڑھ کر لوگوں کو حکم دیتے تھے بھائی اس پر عمل کرو۔ اور اب جب یہ سچ تھی، اس میں کوئی رد و بدل نہیں تھا، اس میں تبدیلی نہیں تھی، یہ واقعی میں اللہ کی کتاب تھی صحیح حالت میں، تو پھر یہودی جو بات بولے ہوئے تھے عوام سے کہ جیسے سود جائز ہے، عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا نہیں سود ناجائز ہے، ایسی بہت ساری چیزیں تھیں کہ جو ان کی باتوں کا بالکل الٹا تھی، تو ان کو یہ بات اچھی نہیں لگ رہی تھی کہ ان کی پول دھیرے دھیرے کھل رہی تھی عوام کے سامنے، اور عوام جو ہے عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف راغب ہو رہی تھی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو معجزات بھی دیے تھے۔ پہلا معجزہ تو اللہ نے یہی دیا تھا کہ بچپن میں ماں کی گود سے انہوں نے گفتگو کی تھی، تقریر کی تھی لوگوں کے سامنے، پھر وہ مردوں کو زندہ کر دیا کرتے تھے اللہ کے حکم سے، مٹی کا پرندہ بناتے تھے اللہ کے حکم سے، اس میں پھونکتے تو سچ مچ کا پرندہ بن کر اڑ جاتا تھا، لوگوں کے سامنے ساری باتیں ہوتی تھی۔ قرآن میں اس کا تذکرہ ہے، میں نے پچھلی قسطوں میں بھی تفصیل قرآن کے حوالے سے ان تمام باتوں کا تذکرہ کر دیا۔ کہنے کا مطلب کیا ہے کہ لوگ عیسیٰ علیہ السلام کی طرف راغب ہو رہے تھے اور یہودیوں سے لوگ دور ہو رہے تھے، یہودی علماء سے، ان کو یہ بات اچھی نہیں لگ رہی تھی، ان کو یہ بات جو ہے اچھی نہیں لگ رہی تھی۔ اسی لیے یہودی جو ہے ہاتھ دھل کر کے نہیں، بلکہ میں کہوں گا نہا دھل کر کے عیسیٰ علیہ السلام کے پیچھے پڑے ہوئے تھے، اور اس وقت کا جو بادشاہ تھا اس کے بھی جا کر کان بھرتے تھے، عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف بھڑکاتے تھے۔ ایک مرتبہ کیا ہوا کہ ان لوگوں نے پلان کیا پورے مل کر کے کہ یہ بندہ جو ہے آگے ہی بڑھتا جا رہا ہے، اس کے ماننے والے بھی زیادہ ہوتے جا رہے ہیں، اور دھیرے دھیرے ہماری باتیں جو ہے ختم ہو رہی ہیں، اس کی باتیں لوگوں کے سامنے آ رہی ہیں، اسی لیے کچھ کرنا چاہیے۔ ان لوگوں نے ایک پلان بنایا، ایک سازش رچی، اور یہ تمام یہودی علماء مل کر کے، جو اس وقت کا بادشاہ تھا، بعض نے اس کا نام داؤد بن نورا اور بعض لوگوں نے اس کا پلاتیس نام بتایا، وہ ستارہ پرست تھا، کافر تھا، لیکن اب آپ سوچو، حالانکہ اس یہودی اس سے بھی تھوڑا بہتر ہی تھے، کیونکہ یہودی اللہ کو مانتے تھے، نبی کو مانتے تھے، لیکن وہ تو ستارہ پرست تھا، لیکن اپنے ایک بھائی کو ختم کرنے کے لیے کافروں سے ساز باز کی ان لوگوں نے جا کر کے۔
उस बादशाह के पास गए और कहा कि एक ईसा नाम का बंदा है, हम लोग बताते रहते हैं उसके बारे में, वो आपकी हुकूमत को ख़त्म करना चाहता है। हालांकि ईसा अलैहिस्सलाम का ऐसा कोई मतलब नहीं था, कोई मर्जी नहीं थी, ईसा अलैहिस्सलाम ऐसा कुछ भी नहीं कर रहे थे, लेकिन झूठी झूठी बातें जाकर के बादशाह को लगाई इन लोगों ने कि आपकी बादशाहत को छीनना चाहता है, लोगों के दरमियान अपने आप को फेमस कर रहा है, अपने आप को लोगों के सामने पेश कर रहा है, उसके मानने वाले बढ़ रहे हैं और आपकी इज्जत लोगों में घट रही है, आप कुछ कीजिए। बादशाह गुस्से में आया कि मेरी सल्तनत में मेरे खिलाफ बगावत, उसने हुक्म दे दिया ये बंदे को पकड़ो जाकर के और सूली पे चढ़ा दो, ये बंदे को पकड़ो और सूली पे चढ़ा दो। बाज मोर्रखीन ने लिखा है कि बादशाह ने सूली पे चढ़ाने का हुक्म नहीं दिया था, पहले उसका हुक्म था कि उस बंदे को पकड़ कर लेकर आओ, लेकिन यहूदी उलमा ने कहा नहीं नहीं यहां लाने की जरूरत नहीं है, उसको पकड़ो सूली पे चढ़ा दो, ताकि बात जो हम लोग झूठी झूठी फैलाए वो यहां तक पहुंचे ही नहीं। अब ईसा अलैहिस्सलाम यहां बादशाह तक आते तो बताते ना भाई कि नहीं ये लोग झूठ बोल रहे हैं, हुकूमत के खिलाफ कदम उठाना मेरी कोई मर्जी नहीं है। लेकिन इन लोगों ने वहीं जो है कहा कि नहीं, आप हुक्म करो कि आपके बंदे जाएं पकड़ें और सूली पे चढ़ा दें उसको, उसको फौरन सजा मिलनी चाहिए। तो इस किस्म का प्लान इन लोगों ने तैयार किया। अल्लाह ताला बेहतरीन प्लानर है, अल्लाह बेहतरीन जो है तदबीर करने वाला है। कुरान में अल्लाह ताला ने सूरह आल इमरान में तस्करा किया, अल्लाह ने ओ मकरू ओ मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरी, इन यहूदियों ने एक तदबीर की यानी एक साजिश रची और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने भी एक तदबीर रची, अल्लाह ताला ने भी एक प्लान किया। इन लोगों का प्लान जो था बहुत गलत था, बुरा था, और अल्लाह ताला ने भी एक प्लान किया। इस قال الله يا عيسى اني متوفيك ورافعك الي ومطهرك من الذين كفروا, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि ए ईसा मैं तुम्हारी दुनिया में रहने की मुद्दत पूरी करके तुमको अपनी तरफ उठा लूंगा, अभी जो मुद्दत है वो खत्म, अब मैं तुम्हें अपनी तरफ उठाने वाला हूं और तुम्हें काफिरों से पाक करने वाला हूं, तुम्हें बचाने वाला हूं, मैं तुम्हें अपनी तरफ उठाने वाला हूं। यानी हुआ ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ईसा अली सलातो सलाम को पहले ही से बता दिया कि ऐसा होने वाला है और ऐसा तुमको पकड़ने वाले हैं और तुमको सूली पर चढ़ाने वाले हैं, अल्लाह ने वही के जरिए से बता दिया। अब उस वक्त ईसा अली सलातो सलाम जो है अपने हवारियों के साथ, ईसा अली सलाम के साथ जो रहते थे उनको हवारी कहा जाता, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो रहते थे उनको सहाबी कहा जाता। तो जो हवारी थे तकरीबन उनकी तादाद 12 थी, ईसा अली सलातो सलाम के साथ थे, बाज लोगों ने 13 और 17 का भी तस्करा किया है लेकिन 12 ज़्यादा मशहूर है, 12 हवारी थे। आप जो है ईसा अली सलाम गुसुल फरमा करके उनके पास गए, इस वही के बाद, इस मैसेज के बाद गुसुल फरमाए उनके पास गए और ऐसे आलम में गए कि उनके बालों से पानी जो है टपक रहे थे, अभी गुसुल किए थे, और जाकर के कहा कि तुम में से कौन है कि जो इस बात पर तैयार हो कि उसे मेरी शक्ल दे दी जाए, मेरी तरह वो बन जाए, यानी शक्लो सूरत में मेरी तरह हूबहू वो हो जाए, फिर उसको जो है शहीद कर दिया जाएगा, वो अपने आप को हवाले कर दे, शहादत के मरतबे पहुंच जाएगा और इसके बदले में जन्नत में मेरे साथ वो रहेगा, जिस मकाम में मैं रहूंगा वो मेरे मकाम में रहेगा, यानी मेरे साथ रहेगा, उसका बदला ये मिलेगा, कौन तैयार है? तो 12 हवारियों में से जो सबसे कम उम्र के एक हवारी थे वो ठहरे कि मैं तैयार हूं, मैं ये कुर्बानी देने के लिए तैयार हूं। कहा कि ठीक है, अच्छा बैठो तुम, कोई और है, मतलब कोई और नाम पेश कर रहा है, लेकिन जितनी बार दो मरतबा इन्होंने कहा ईसा अलैहि सलाम ने, दो मरतबा वही बंदा उठा। फिर उसके बाद ईसा अलैहि सलातो सलाम ने कहा कि ये मकाम तुम ही हासिल करोगे, ठीक है तुम ही ये मकाम हासिल करोगे। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या किया, ईसा अलैहि सलातो सलाम की पूरी शक्ल, पूरी शबाहत जो है उस बंदे को दे दी, सेम वो ईसा अलैहि सलातो सलाम की तरह दिखने लगा और नींद की हालत में ईसा अलैहि सलाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मकान के खिड़की से, जो मुफस्सिरीन ने जिक्र किया है, जिंदा आसमान पर उठा लिया, जिंदा आसमान पर उठा लिया। और फिर उसके बाद जब बादशाह के लोग और यहूदी उलमा पकड़ने के लिए आए तो एक ही बंदा वहां पर था ईसा अली सलातो सलाम की तरह दिखने वाला, बाकी सारे हवारी वहां से चले गए, उन लोगों के आने से पहले वहां से गायब। अब बंदा घर में सिर्फ एक ही, उस कमरे में सिर्फ एक ही जो बिल्कुल ईसा अली सलाम की तरह, वो लोग आए, इनको समझे ईसा अली सलाम है, शक्ल सूरत से दिख रहा, उन्होंने भी कुछ नहीं कहा क्योंकि वो तो कुर्बानी देने के लिए तैयार ही थे। पकड़े और ले जा करके जो है बहुत जलील किया, पहले मारा पीटा, कांटों का जो है वो ताज पहनाया और फिर उसके बाद जाकर सूली पर चढ़ा दिया। अब सूली पर चढ़ाने का उस वक्त तरीका क्या था,
अब आप लोग देखते होंगे क्रॉस का निशान है ना, इस तरीके से रहता था, मतलब एक बड़ी सी लकड़ी होती थी जिसमें बांध दिया जाता था, फिर उसमें एक लकड़ी और लगी रहती थी, दोनों हाथ भी ऐसे बांध दिया जाते थे, पैरों में हाथों में कीले ऐसे मार दिए जाते थे, और फिर उसके बाद आदमी उसी में तड़प तड़प करके मर जाता था। ये तरीका था यहूदियों ने और बादशाह के लोगों ने, ये अपने आप में समझ लिया कि हमने ईसा को सूली पर चढ़ा दिया, जबकि हकीकत में ऐसा नहीं था। हकीकत में क्या था कि ईसा अलैहि सलाम को अल्लाह ताला ने जिंदा आसमान पर उठा लिया था, और उनके जैसे दिखने वाले उनके एक साथी को उन लोगों ने सूली पर चढ़ाया था। इस बात का तस्करा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह निसा सूरह नंबर 4 की आयत नंबर 158 में किया। अल्लाह ताला ने कहा वमा कतलूहू वमा सलबूहू वलाकिन शुब्बिहा लहुम, उन्होंने यानी उन लोगों ने जो मारने के लिए आए थे, उन्होंने ईसा अलैहि सलाम को कत्ल नहीं किया ना सूली पर चढ़ाया, बल्कि उन्हें तो शुबहे में डाल दिया गया था, शुबहे में डाल दिया गया था, सिर्फ उनके जैसे दिखने वाले एक बंदे को उन लोगों ने सूली पर चढ़ाया, वरना ईसा अलैहि सलाम को अल्लाह ताला ने जिंदा आसमान उठा लिया। कुरान में भी इसका तस्करा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किया। अब ये कौन सा दिन था? ये दरअसल जुमा का दिन था, असर के बाद का वक्त, असर के बाद का वक्त, हफ्ते की रात आने वाली थी, जुमा का दिन था और असर के बाद का टाइम था जब ये वाकया जो है पेश आया। यहां पर एक चीज का तस्करा मैं और भी कर दूं कि मरियम अली सलाम उस वक्त थी दुनिया के अंदर, यानी अभी वो भी जिंदा थी। ईसा अली सलातो सलाम के आसमान पर उठाए जाने के 5 साल के बाद 53 साल की उम्र में मरियम अली सलाम का इंतकाल हुआ है। 53 साल की उम्र में ईसा अली सलाम के आसमान पर उठाए जाने के 5 साल के बाद, और ईसा अली सलातो सलाम को जब आसमान पर उठाया गया तो उस वक्त उनकी उम्र 33 साल की थी, 33 साल मुकम्मल हो चुके थे और 34 में दाखिल हो चुके थे। अब यहां पर मैं सवाल करूं, देखूं आप लोगों को कितना कितनी बातें याद रही थी। ईसा अली सलाम को नबी जब बनाया गया था तो कितनी उम्र थी? जब उनको इंजील अल्लाह ताला ने दिया, इससे पहले किस्तों में मैंने तस्करा किया इस बात का, 30 साल, और 33 साल में अल्लाह ताला ने उठा लिया, तो बहुत कम मुद्दत इनकी रही है ना, शादी वादी भी कुछ भी नहीं, अल्लाह ताला ने जिंदा आसमान पर उठा लिया। मैं आगे इंशाअल्लाह अगले हफ्ते में तस्करा करूंगा कि ईसा अलैहि सलातो सलाम एक बार फिर दुनिया के अंदर आएंगे। हदीस से जो साबित है, ईसा अलैहि सलाम कयामत की निशानियों में से अजीम निशानी है कि वो फिर दुनिया के अंदर आएंगे। अब की बार उनकी शादी होगी, दुनिया के अंदर रहेंगे, वो बिल्तफसील सारे हालात इंशाअल्लाह अगले इतवार को मैं जिक्र करूंगा। अभी जिस बात पर मैं बात कर रहा हूं उस पर मैं गुफ्तगू करता हूं। ईसा अलैहि सलातो सलाम को जब जिंदा आसमान पर उठा लिया गया तो ईसा अलैहि सलाम के ताल्लुक से ईसाइयों के अंदर, उनके मानने वालों में 3 टाइप के लोग हो गए, उनके ताल्लुक से सोच रखने वाले 3 किस्म के हो गए। कुछ लोगों ने कहा कि ये अल्लाह ताला हमारे दरमियान इतने सालों तक थे, ये हमारे बीच में ईसा जो थे ये दरअसल खुद अल्लाह ताला थे जो हमारे बीच में थे और फिर उसके बाद चले गए, मतलब सूली पे चढ़ करके चले गए, जो ये दरअसल अल्लाह थे, अल्लाह खुद था जो ईसा अलैहि सलाम की शक्ल में यहां पर आया था। इस फिरके को याकूबिया कहा जाता है, याकूबिया। इन लोगों ने जो है ईसा अलैहि सलाम को अल्लाह माना, डायरेक्टली अल्लाह। कुछ लोग और भी थे, उन लोगों ने कहा कि नहीं, ये जो थे दरअसल अल्लाह के बेटे थे, अल्लाह के बेटे थे जो हमारे दरमियान थे और अब चले गए। इन लोगों को नस्तूरिया कहा जाता है, सबसे ज्यादा इन्हीं की तादाद पाई गई नस्तूरिया की। और एक कुछ लोग और भी थे खसूसी तौर से, जैसे हवारी लोग जिन्होंने खुद देखा, मतलब जाना था सच्चाई कि ईसा अलैहि सलाम को जिंदा आसमान पर अल्लाह ने उठा लिया है और सूली पर नहीं चढ़ाया गया है, वो जिंदा आसमान पर उठा लिए गए हैं, हकीकत से वाकिफ थे। और भी कुछ लोग बहुत थोड़ी तादाद में जो ऐसे थे जिनका मानना ये था कि नहीं, ईसा अलैहि सलाम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल थे, अल्लाह के बंदे और उसके रसूल थे, यही मुसलमान थे दरअसल, यही सच्चे थे। लेकिन इनकी तादाद बस नमक के बराबर थी, जैसे हर सालन में है ना किसी भी चीज़ में नमक डाला जाता ना थोड़ी सी मिकदार में, इनकी तादाद बड़ी थोड़ी थी। बाकी 2 की तादाद जो पहले मैंने बताया, अल्लाह मानने वाले, अल्लाह का बेटा मानने वाले, उनकी तादाद बहुत ज़्यादा थी, और ये लोग बड़े थोड़े थे, बड़े कलील थे।
अहले तौहीद जो थे, जो ये समझते थे कि ईसा अलैहि सलाम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं, उन लोगों पर वो लोग आए दिन हमला करते रहते थे, सताते रहते थे, उनको मारते रहते थे, तकलीफें पहुंचाते रहते थे। वो लोग कौन जो गलती पर थे, अच्छे लोगों को जो है सताते रहते थे। अब यहां एक चीज का तस्करा मैं और भी करूं कि इन लोगों को छोड़ करके, यानी जो मुसलमान तबका था इनको छोड़ करके बाकी, चाहे यहूदी हो चाहे वो ईसाइयत के दो तबके हों जो अल्लाह या अल्लाह का बेटा मानते हैं, उन लोगों ने यही समझा था कि ईसा अलैहि सलाम को सूली पर चढ़ा दिया गया। अब यहूदियों की सोच में जिन लोगों ने चढ़ाया था और ईसाइयों की सोच में जर्रा सा फर्क, फर्क क्या था कि यहूदी ये समझते थे कि हमने ये काम किया है, हम लोगों ने चढ़ा दिया सूली पर ईसा को अलैहि सलाम, और ईसाई जो थे वो ये समझते थे कि नहीं, ईसा अलैहि सलाम खुद अपनी मर्जी से सूली पर चढ़ गए, अपनी मर्जी से सूली पर चढ़ गए। यहूदी समझते थे हमने चढ़ा दिया, और वो समझते हमने बड़ा अच्छा काम किया, और ईसाई कहते कि नहीं, अपनी मर्जी से जो है वो चढ़ गए। बहरहाल ये तबकात मौजूद रहे और अच्छे वाले तबके को बुरा वाला तबका सताता रहा, सताता रहा, यहाँ तक कि वो कम होते गए, कम होते गए, यहाँ तक कि ये सिलसिला 570 साल तक चला। मैं बहुत लास्ट में बात को लेकर जा रहा हूँ, 570 साल के बाद फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मक्का के अंदर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस किया, 570 साल के बाद, यानी तकरीबन 5 सदी गुजर गई, 6 सदी में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस किया। लेकिन ये तो मैं एकदम आखिरी बात आप लोगों को आकर के बता दिया, कुछ सवाल अभी भी हैं जो हल करने के लायक हैं। पहला सवाल तो यही है कि ये जो ईसा अलैहि सलाम के दौर में ऐसा कुछ भी नहीं था कि लोग उनको अल्लाह का बेटा मानते हों या इसी तरीके से जो है उनको अल्लाह मानते हों, ईसा अलैहि सलाम के दौर में ऐसा कुछ भी नहीं था, कुछ भी नहीं था। या अकीदे तसलीस, अकीदे तसलीस कोई जानता है किसको बोलते हैं, है ना? अकीदे तसलीस का मतलब ये होता है कि मतलब अल्लाह और मरियम अली सलाम और ईसा अली सलाम ये तीनों मिलकर दुनिया को चलाते हैं। अब नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, अल्लाह की पनाह, ईसाइयों का अकीदा मैं बता रहा हूँ कि अल्लाह अल्लाह है, मरियम वाइफ और ईसा अली सलाम बेटे, ये तीनों मिलकर, तीनों इलाह हैं, तीनों माबूद हैं, तीनों मिलकर के दुनिया को चलाते हैं, ये ईसाइयों का अकीदा। लेकिन ये अकीदा तो ईसा अली सलाम के दौर में नहीं था, फिर ये अकीदा कब इतना ज़्यादा राइज हुआ जो आज हमको देखने में नज़र आता है, कब आखिर लोगों के अंदर इतनी ज़्यादा ये बात फैली या लोग ज़्यादा मानने वाले हुए और कैसे हुए, ये सवाल है ना, तो चलिए इस पर हम बात करते हैं। दरअसल ईसा अली सलाम जब आसमान पर उठा लिए गए तो उसके 300 साल के बाद की बात है, 300 साल की बात है, रूम के अंदर एक बादशाह था, कुस्तुन्तीन नाम था उसका, रूम का बादशाह उसका नाम था कुस्तुन्तीन। उसने क्या किया, ईसाइयत को कबूल किया, ईसाइयत को अपने आप मानी, ईसाइयत में दाखिल हुआ, ईसाई अपने आप को बनाया। तो जब वो ईसाइयत को उसने कबूल किया, उस वक्त ईसाइयों ने क्या किया, ईसाइयत के अंदर जितने भी तबके थे, तौहीद परस्तों से लेकर के जितने भी गलत तबके थे, जितने फिरके थे, तमाम लोग मिलकर के कुस्तुन्तीन के पास गए फैसला करवाने। किस बात का फैसला, कि हम में से कौन हक पर है, ईसा अलैहि सलाम को जो अल्लाह मानते वो हक पर हैं, या जो बेटा मानते वो हक पर हैं, या जो सिर्फ बंदा रसूल मानते वो हक पर हैं, कौन हक पर है। कुस्तुन्तीन बादशाह के सबसे पहले तो उसके पास जाना है बेवकूफ़ी थी, वो कौन होता फैसला करने वाला, अभी वो तो ईसाइयत में दाखिल हुआ है, लेकिन वक्त का बादशाह था, वक्त का हुक्मरान था, लोग उसके पास गए फैसला करवाने के लिए। तो उसने क्या किया कि सपोर्ट उन लोगों का किया जो ईसा अलैहि सलाम को अल्लाह का बेटा मानते हैं, यानी जो लोग अकीदे तसलीस को मानते हैं उन लोगों का सपोर्ट किया कि अल्लाह और मरियम वाइफ और ईसा अलैहि सलाम बेटे, जो इस अकीदे के मानने वाला उसका सपोर्ट किया, उसने कहा यही राइट है, यही लोग जो है हक पर हैं। इस फिरके को मलकिया कहा गया, मलकिया, और आजकल रोमन कैथोलिक के नाम से ये फिरका जाना जाता है, रोमन कैथोलिक के नाम से ये फिरका जो है जाना जाता है। बहरहाल हालांकि जो लोग गए थे उसमें अब्दुल्लाह बिन अरियूस और उनके साथी भी थे, अब्दुल्लाह बिन अरियूस ये तौहीद परस्त लोग थे, ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बंदा उसका रसूल मानते थे,
लेकिन बादशाह ने क्या किया कुस्तुमतीन ने कि इन लोगों को सताना शुरू किया, इनके ऊपर इतनी सख्ती की कि ये लोग जंगलों में इधर उधर भागे, बेचारे थोड़े थे, इन पर इतनी सख्तियां की गई कि ये लोग जो है इधर उधर जंगलों में, बयाबानों में, पहाड़ों में जाकर के छुप करके रहने लगे और धीरे धीरे जो है ये लोग ख़त्म होते चले गए। जो ईसाइत में अच्छे थे, मुसलमान थे, वाकई में सही थे, ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बंदा, उसका रसूल मानते थे और सही तरीके पर चल रहे थे, वो धीरे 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 ख़त्म हो गए। थोड़े बहुत जो बचे, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब बेइज्जत हुई तो आप सल्लम के हाथों पर जाकर इस्लाम कबूल किए, यानी यही लोग नहीं, ऐसे मानने वाले लोग। लेकिन कुस्तुमतीन बादशाह जो था उसने ईसाइयत को बहुत ज्यादा गंदा किया, बहुत ज्यादा गंदा। इसीलिए बाद मुअर्रखीन ने लिखा है, बाज़ राइटर्स ने, कि कुस्तुमतीन दरअसल हकीकी मानों में ईसाइयत में दाखिल नहीं हुआ था, बल्कि एक प्लान के तहत दाखिल हुआ था ईसाइयत को बर्बाद करने के लिए। वो असल में यहूदियत की तरफ था लेकिन ईसाइयत को बर्बाद करने के लिए उसने ऐसा किया। बहुत सारे राइटर्स ने यही बात लिखी है। अब कुस्तुमतीन बादशाह ने क्या किया उसके कारनामे जरा देख लो। उसने क्या किया, जब वो ईसाइयत मजहब कबूल किया, उसके पास पावर, ताकत, हुकूमत, लोग उसकी बातें सुनने वाले, तो जाहिर सी बात है उसने 12,000 जो है इबादत खाने बनवाए ईसाइयत की, 12,000 जगह जगह। अब जैसे हम अब इबादत खाने बोले तो जैसे चर्च है, मगर अभी जो है चर्च के अंदर जो जिस जो शक्ल नजर आ रही है ना, कि एक स्लेब, उसके ऊपर एक स्टेचू इस तरीके से, या कोई तस्वीर, ऐसा कुछ भी नहीं था। उसने 12,000 गिरजे, कनीसे जो होते हैं ईसाइयों के, वो सब बनाए और एक शहर भी बनाया, खुसूसी तौर से ईसाइयत के ऊपर एक शहर बनाया। उस शहर का नाम क्या है, कुस्तुमतुनिया। जी हाँ, कुस्तुमतुनिया उस शहर, अपने नाम पर उसने जो है उस शहर का नाम रखा। बहुत अच्छा, माशाल्लाह आपने जवाब दिया, कुस्तुमतीन बादशाह का नाम था, उसने उस शहर का नाम कुस्तुमतुनिया रखा अपने नाम पर। 324 ईस्वी में उसने ईसाइयत को रूमी सल्तनत का सरकारी मजहब करार दिया, कहा यह सरकारी मजहब है, जो नहीं मानेगा वो रूम से बाहर, या उसको कत्ल कर दिया जाएगा, या कैदखाने में, या रूम से बाहर। इस मुल्क में रहना है तो इस मजहब को जो है कबूल करना पड़ेगा। अब नतीजा क्या हुआ, ईसाइयत देखो फैल रही है, यहूदियत अब पीछे हो रही है और ईसाइयत दिन ब दिन, क्योंकि बादशाह का सपोर्ट हासिल है, ईसाइयत फैल रही है। 330 ईस्वी में ईसा अली सलाम की जहां पैदाइश हुई थी, ईसा अली सलाम की जहां पैदाइश हुई थी, उसने वहां पर जो है इबादत खाने वगैरह तामीर करवाए। इसी तरीके से उसकी मां हेलाना नाम की थी, उसने वो बंदा जो ईसा अली सलाम समझकर लोग सूली पे चढ़ा दिए थे, जहां कब्र थी वहां पर जो है जाकर के उसने एक महल, एक घर तामीर करवाया और बाकायदा उस पर जो है क्रॉस का निशान बनाया, यानी जो जिस तरीके से स्लेब सूली पे चढ़ाया गया था ना स्लेब का निशान, उसने जाकर के वो कब्र के पास पूरा बनवाया, स्टेचू मुजस्मा उसने जाकर के बनवाया। उसके बाद जो है फिर इबादत खानों के अंदर फिर तस्वीरें भी, ईसा अलैहि सलाम ऐसा दिखते थे तो वो तस्वीरें और वो स्टेचू, वो मुजस्मे फिर शुरू हो गए। उसकी माँ के इस कारनामे से फिर ये सारी चीज़ें जो आज हम देखते हैं चर्च के अंदर, वो सारी चीज़ें जो है शुरू हो गई, वरना इससे पहले तस्वीरें वाली बात नहीं थी। इसकी माँ ने जाकर के जब वो कब्र पर ये काम किया तब जाकर ये तस्वीरें, ये मुजस्मे और ये क्रॉस वगैरह के निशान वगैरह जाकर बनना शुरू हुए। आज भी ईसाइयत की दुनिया में कुस्तुमतीन को वली का दर्जा देते हैं, जिस तरीके वली मतलब इसलिए इस्तेमाल करता हूँ क्योंकि वली से आप लोग समझ जाएंगे कि मतलब क्या होता है। वली समझते हैं, मैं समझता हूँ कि सेंट ऐसा कुछ बोलते हैं, है ना, वो लोग उनकी जबान में, यानी क्रिश्चियन की जबान में उसको दर्जा देते हैं, यानी उसने ईसाइयत को बहुत ज़्यादा फैलाया कुस्तुमतीन ने। तो बात समझ में आ गई कि अकीदे तसलीस और ये सारी बातें जो आज हम देखते हैं ईसाइयत के ताल्लुक से कैसे फैली दुनिया के अंदर, कैसे इतनी तादाद बढ़ी, और आज तो वो लोग बड़ी मेहनत कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। अब आप देखेंगे उनके स्कूल हैं, उनकी स्कूलों में हम अपने बच्चों को दाखिल कराते हैं और फ़ख्र भी महसूस करते हैं, फ़ख्र भी महसूस करते हैं। उनके बड़े बड़े हॉस्पिटल्स हैं, है ना, और इसी तरीके से बड़े बड़े क्या नाम है वो लोग डोनेशन करने वाली सोसाइटियाँ उनके पास हैं, दुनिया भर में कभी हर शहर में वो लोगों ने कब्जा जमा करके रखा। और हम लोग जो है उनके स्कूलों में, उनकी चीज़ों में हम खुद शामिल होते हैं, हमें पता भी नहीं चलता। आपके शहर में भी है, मैं समझता हूँ अकलमंद तो समझ ही जाएंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, है ना। बड़ा स्कूल हम मानते हैं तो उनका स्कूल है, तो इस तरीके से वो लोग अपने नज़रियात जो है दुनिया के अंदर फैलाते हैं। बहरहाल अब हम आते हैं इंजील के ऊपर कि अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम को इंजील दी थी।
لیکن یہ انجیل بائبل کیسے ہو گئی؟ انجیل اللہ رب العالمین نے انجیل دی تھی نا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو، مگر بائبل کیسے ہو گئی؟ یہ سوال ہم حل کرتے ہیں. تو انجیل جو تھی وہ عبرانی زبان میں تھی، الگ زبان میں. اب لوگ انگلش میں پڑھ رہے ہیں نا بائبل کو، اس زبان میں نہیں تھی انجیل، دراصل عبرانی زبان میں تھی. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے دی تھی، اور اسی سے احکامات جو ہے لوگوں کو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بتاتے تھے. عیسیٰ علیہ السلام کے دنیا سے چلے جانے کے بعد، آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد، جس طرح عیسیٰ علیہ السلام کو لے کر اختلاف ہوا کہ انہوں اللہ کے بندے تھے کہ اللہ تھے کہ رسول تھے کہ نبی تھے، ایسے ہی انجیل کو لے کر بھی اختلاف ہوا. اور اتنا اختلاف ہوا کہ مورخین لکھتے ہیں پہلی صدی عیسوی سے لے کر چوتھی صدی تک 21 سے زیادہ الگ الگ انجیل لوگوں کے پاس تھے. لوگوں نے اپنے اپنے طور سے بنا لیے 21 سے زیادہ انجیل، کہ یہ بھی انجیل ہے. کوئی کہتا نہیں نہیں جو میرے پاس ہے وہ صحیح ہے، نہیں جو اس کے پاس ہے وہ صحیح ہے، اس کے پاس ہے وہ صحیح ہے. 21 انجیل بنا لی لوگوں نے. اب عیسائی علماء پریشان کی کیا کیا جائے؟ تو عیسائی علماء نے کیا کیا، 21 اناجیل میں سے صرف 4 انجیلوں کو چھانٹ کر کے الگ کیا، 21 کو جمع کیا، 21 میں سے 4 کو چھانٹ کر الگ کیا. اب یہ کس بنیاد پر کیسے چھانٹا ان لوگوں نے، 4 کو نکالا اس میں سے کیسے نکالا؟ قرآن اندازی کر کے، فال نکال کر کے نکالا، ہے نا. اب میں اس کو کہوں گا آسان سی زبان میں، قرآن اندازی کر کے نکالا کہ بھئی یہ 4، اور اس قرآن اندازی کو اللہ کی مرضی پر ان لوگوں نے کہا کیا کہ بھئی یہ اللہ کی مرضی سے نکلا ہے، ختم. یہ 4 انجیل نکال دیا اس میں سے، باقی تمام کو آؤٹ کر دیا، یہ 4 کو رکھ لیا. اب وہ 4 انجیل کون کون سے ہیں وہ میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں اختصار کے ساتھ. پہلی انجیل، انجیل متی، انجیل متی. انجیل متی کے بارے میں جان لیجئے، اس کے بارے میں عیسائی کہتے ہیں کہ یہی انجیل کا سب سے قدیم نسخہ ہے، سب سے پرانا نسخہ انجیل کا انجیل متی ہے، اور متی نام کے ایک شخص نے اس کو لکھا، اس لیے انجیل متی ہے. لیکن وہ یہ بھی مانتے ہیں کہ یہ صرف ترجمہ ہے، انجیل کا ترجمہ ہے، انجیل متی اور انجیل کا ترجمہ صرف ہے انجیل متی، اصل انجیل یہ نہیں ہے. اب یہ ترجمہ کب ہوا ان کو خود پتا نہیں ہے. انجیل متی یہ مانتے ہیں کہ یہ صرف ترجمہ ہے، اصلی نہیں ہے، لیکن کب ترجمہ ہوا ان کو خود بھی نہیں پتا ہے. دوسری انجیل، انجیل مرقس ہے. اس کا لکھنے والا مرقس نام کا آدمی تھا، اسی لیے اس انجیل کا نام انجیل مرقس ہے. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے حواریوں میں سے ایک بندہ تھا بطرس، بطرس عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں میں سے ایک بندہ تھا بطرس. بطرس کے شاگرد تھے مرقس صاحب، بطرس کے شاگرد تھے مرقس صاحب، جو نسلن یہودی تھے. یہ صاحب جو ہیں مرقس جو ہے نا، جنہوں نے عیسائیت والی کتاب لکھ دی، یہ نسلن کیا تھے؟ یہودی تھے. اور جب روم کے اندر عیسائیت پھیلنے لگی تو وہاں کی عیسائیوں نے ان صاحب سے کہا کہ بھائی ہمارے واسطے انجیل لکھ دیے، تو انہوں انجیل لکھ دی. وہ لوگ بولے کہ یہاں عیسائیوں کی کافی بڑی تعداد ہے اور انجیل ہمارے پاس نہیں ہے، تو آپ جو ہے انجیل لکھ دو. تو انہوں نے انجیل مرقس، مرقس صاحب نے انجیل مرقس لکھ ڈالی. اب انجیل لوکا ہے، مرقس کے بعد لوکا نامی شخص نے انجیل لوکا لکھی. یہ صاحب ایک طبیب تھے، یعنی ایک ڈاکٹر تھے، اور پولوس کے یہ شاگرد تھے. پولوس، یہ بات بڑی دھیان سے سنیے، بہت جانکاری والی بات ہے. پولوس، اب یہ پولوس صاحب کون ہیں؟ ان کے بارے میں جانیں گے تب پریشان ہوں گے آپ. یہ پولوس صاحب، کیونکہ یہ انجیل لوکا جنہوں نے لکھی، لوکا صاحب نے لکھی، اور لوکا کے استاد کون ہے؟ پولوس. اب پولوس کون ہے وہ بھی جان لیجئے. یہ پولوس صاحب یہودی عالم، یہودیوں کے بہت بڑے عالم، یہ عیسائیت کے کٹر خلاف، عیسائیت کے کٹر خلاف. دن بدن عیسائیت جب ترقی کر رہی تھی تو پولوس صاحب کی نیندیں حرام تھیں کہ عیسائیت اتنی جلدی جلدی کیوں پھیل رہی ہے، یہودیت کم ہو رہی ہے، عیسائیت بڑھ رہی ہے. انہوں نے ایک دن پلان بنایا. انہوں نے کیا کیا کہ اچانک ایک دن اٹھے اور لوگوں کے سامنے جا کر کے بولنا شروع کیا کہ بھائی دیکھو، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام میرے خواب میں آئے تھے، مجھے بہت ڈانٹا کہ میں ان کے ماننے والوں کو، ان کے چاہنے والوں کو ستاتا رہتا ہوں، ان کے خلاف باتیں کرتا ہوں. عیسیٰ علیہ السلام نے مجھے اپنا دیدار کرایا، ان کے دیدار سے ہی میں جو ہے عیسائی ہو گیا، میں ان کا سفیر بن گیا آپ لوگوں کے پاس. آج کے بعد میں عیسائی ہوں اور عیسائیت کا ہی پرچار کروں گا، اور عیسیٰ مسیح نے جو مجھے بتایا ہے وہ باتیں میں آپ لوگوں کو جو ہے بتاؤں گا. اور یہ صاحب عیسائیت میں داخل ہو گئے. اور پھر اس کے بعد انہوں نے جو ہے
वो सारी चीज़ें जो आज तक अभी नहीं आई थी ईसाइत में, जो शिरक नहीं आया था, वो सब दाखिल किए ना। ये जो नई नई चीज़ें जो बिल्कुल नई हमको दिखती हैं ना, कि ये करना वो करना वो करना, ईसाइत में सारी चीज़ें जो दिखती हैं कि जो करते हैं, वो साहब ये साहब दाखिल किए। उन्हीं के शागिर्द थे लूका साहब। तो अब लूका साहब क्या लिखे होंगे वो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लूका साहब जो है अपनी इंजील में क्या लिखे होंगे। अब चौथी इंजील में बताऊँ, चौथी इंजील इंजील यूहन्ना है। ईसाइयों का ये दावा है कि ये इंजील ईसा अलैहिस्सलाम के हवारी ने लिखी है, जो 12 हवारियों में से एक थे। लेकिन इस बात पर ईसाई उलमा खुद मुत्तफिक नहीं है, इस बात पर कि ये इंजील यूहन्ना ईसा अलैहिस्सलाम के हवारी ने ही लिखी है, इस पर मुत्तफिक नहीं है, उनमें इख्तलाफ पाया जाता है। बहरहाल आप देखिए कि अल्लाह ताला ने एक इंजील नाजिल की थी, चार इंजीलें बना ली इन लोगों ने, चार क्या 21 इंजील पहले बनाए थे, उसमें से छांट करके चार जो है अलग किए, और इन चारों का मिक्सचर जो है बाइबल को तैयार किया। बात समझ में आ गई? इन चारों का मिक्सचर जो है बाइबल को तैयार किया, उसका अलग नाम दिए बाइबल इंग्लिश के अंदर, चारों का मिक्सचर। ये किताब सीधी कैसे हो सकती है, सही कैसे हो सकती है, जिस पर उनका खुद इत्तेफाक नहीं है। बहरहाल ये इंजील के ताल्लुक से कि इंजील से लेकर बाइबल का सब तक का सफ़र कैसा है, वो मैंने आप लोगों के सामने रखा है। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद को हमेशा से महफूज रखा। अल्लाह ताला ने जो कुरान मजीद से पहले तीन आसमानी किताबें जो नाजिल की, खुसूस तौर से इनका तस्करा आता है, तौरा ज़बूर इंजील, उनको अल्लाह ताला ने जब नाजिल किया ना, तो उनकी हिफाजत की गारंटी नहीं ली। नाजिल तो किया मगर हम इसकी हिफाजत करेंगे, अल्लाह ने इसकी गारंटी नहीं ली। लेकिन जो कुरान को अल्लाह ने नाजिल किया, जो बिल्कुल मिनवान वैसे ही है जैसे कि अल्लाह ताला ने नाजिल किया था, उसमें कोई एक बात ज़्यादा नहीं एक बात कम नहीं, अल्लाह ताला ने जो कुरान को नाजिल किया तो कहा नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने इस कुरान को नाजिल किया है और हम इसकी हिफाजत करेंगे। कुरान मजीद के नुज़ूल से लेकर के आज तक आप देखिए कितने लोग दुनिया के अंदर आए, कुरान को मिटाना चाहा, कुरान के अंदर तहरीफ करना चाहा, कुरान के अंदर कुछ बातें निकालनी चाहिए, कुछ बातें दाखिल करनी चाहिए, लेकिन अल्लाह ताला ने ऐसा निज़ाम कायम किया उसकी हिफाजत का कि आज तक कोई भी उसको मिटा नहीं सका, उसको बदल नहीं सका, और क़यामत तक इंशाअल्लाह कोई भी नहीं कर सकता, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस किताब की हिफाजत की जो है गारंटी ली है। अगर बिलफर्ज़ महाल एक मिसाल में दूँ, दुनिया से सारे कुरान को लोग ख़त्म कर दें, एक भी मुसहफ बाकी ना रहे, एक भी कुरान किताबी शक्ल में बाकी ना रहे पूरी दुनिया के अंदर, तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे हुफाज, ऐसे कारी, ऐसे कुरान की याद करने वाले आज दुनिया के अंदर मौजूद हैं, जिनके सीनों में कुरान इतना बेहतरीन तरीके से जमा है कि मिनवान में इसे तैयार किया जा सकता है। अल्लाह ताला ने ये हिफाजत इस तरीके से की। हालांकि देखा जाए तीनों आसमानी किताबें पहले जो अल्लाह ताला की तरफ से थी, मगर उसको जबानी याद करने का कोई रिवाज नहीं था, मगर कुरान को अल्लाह ताला ने एक सिस्टम दिया कि निज़ाम दिया, नहीं इसको पूरा जबानी याद करो। कितने सारे लोग हफाज हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मिनवान वैसे बिल्कुल तैयार किया जा सकता है कुरान। बहरहाल ईसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से मज़ीद बातें हम अगले इतवार को आप हज़रात के सामने रखेंगे। अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक।